Students, I'm Ajay sir from Vikanand Senior Secondary School, Bani. Now we start the next concept of class 7th, subject to science. Okay. Yesterday we discussed about mainly the tornado. Okay, how the tornado is formed, what is the precautions for the safety of the tornado. Okay, destruction caused by cyclones. Cyclones क्या क्या तबाही मचाते हैं, तो ये हमने डिस्कशन किया था. आज हम क्या करेंगे, सेफ्टी, इफेक्टिव सेफ्टी मेजर्स क्या क्या हम कर सकते हैं साइक्लोन से बचने के लिए. ये साइक्लोन फोरकास्ट एंड वार्निंग सर्विस. ओके, ये अपने सबसे क्या करना है, फोरकास्ट एंड वार्निंग सर्विस पे ध्यान देना है. ओके, क्योंकि सरकार क्या होती है, जिस एरिया में साइक्लोन आता है ना, वहाँ पे क्या करती है, अपने दूरदर्शन से, अपने टेलीविज़न से, रेडियो से, मोबाइल से साइक्लोन से बचने के उपाय की फोरकास्ट करती है. ओके, रैपिड कम्युनिकेशंस ऑफ वार्निंग टू दी. ओके, और आपने अब देखो रैपिड कम्युनिकेशन ऑफ वार्निंग. ओके, और आपने वार्निंग पे ध्यान देना है कि अगर आपको कोई भी वार्निंग बता रखे कि अब आपने ऐसे करना है, कोई भी गवर्नमेंट एजेंसी, वार्निंग टू द गवर्नमेंट एजेंसी, द पोर्ट फिशरमैन शिप्स टू जनरल पब्लिक. ओके, और जनरल पब्लिक को, फिशरमैन को, क्योंकि फिशरमैन समुद्र के अंदर जाते हैं, उनको आपने वार्निंग देनी है अगर आप सरकार के अंदर हो तो. ओके, तो आपने वार्निंग देनी है कि अब साइक्लोन आने वाला, अपने अपने घरों में लौट जाओ. ओके, चलो. कंस्ट्रक्शन ऑफ द साइक्लोन शेल्टर इन द साइक्लोन प्रोन एरिया. आपने क्या बनाने हैं, साइक्लोन बनाने हैं जहाँ पे साइक्लोन आएगा. एंड एडमिनिस्ट्रेट अरेंजमेंट फॉर द मूविंग पीपल्स फास्ट टू सेफर प्लेस. ओके, और इस तरीके से अरेंजमेंट करने हैं कि जो पीपल्स हैं वो जल्दी से सेफर प्लेस पे चले जाए. देखो, नेशनल सर्विस स्टॉर्म लैबोरेटरी NSS कोर्स, इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, न्यू दिल्ली. तो ये वहाँ से उन्होंने पिक्चर ली हुई है. We have learned that all storms are low pressure system. Wind speed play an important role in formation of storms. It is therefore important to measure this wind speed. The instrument that measure the wind speed is called the anemometer. Okay, तो wind speed को measure करना बहुत ज़्यादा जरूरी है. तो anemometer एक ऐसा मीटर है जो wind speed को measure करता है. Okay, वो अब यहाँ पे next हम start करते हैं. Action on the part of the pupils. Pupils के ऊपर कैसे कैसे action लिए जाते हैं. We should not ignore the warning issued by the meteorological department through TV, radio और न्यूज़पेपर. हमें कोई भी वार्निंग को निगलेक्ट नहीं करना चाहिए. ओके, हमने क्या करना, वार्निंग को सीरियस लेना चाहिए. कोई भी अगर वार्निंग आपको दी जाती है तो we should make necessary arrangement to shift the essential household good, domestic animal, vehicle sector to safer place. और जिस भी जानवर के अंदर जान होती है, जैसे लिविंग बींग्स हैं, जो चीज़ें बहुत ज़्यादा असेंशियल आपके घर के लिए, उनको आपने सबसे पहले सेफर प्लेस पे लेके जाना है. अवॉइड ड्राइविंग ऑन रोड थ्रू स्टैंडिंग वाटर. उस पानी में से नहीं जाना जहाँ पे पानी खड़ा हो. ओके, ड्राइव नहीं करनी. एज फ्लड में हैव डैमेज द रोड, क्योंकि फ्लड ने शायद रोड को डैमेज किया हो. एंड कीप रेडी द फोन नंबर टू ऑल एमरजेंसी सर्विस लाइक पुलिस, फायर ब्रिगेड एंड मेडिकल सेंटर. ओके, तो आपने फ़ोन नंबर अपने फ़ोन में सेव रखने हैं, एमरजेंसी सर्विस वाले. सम अदर प्रिकॉशंस इफ यू आर स्टेइंग इन साइक्लोन हिट एरिया. और क्या क्या प्रिकॉशंस कर सकते हो अगर आप साइक्लोन हिट एरिया में रहते हो. डू नॉट ड्रिंक वाटर दैट कुड बी कंटामिनेटेड. ऑलवेज स्टोर ड्रिंकिंग वाटर फॉर एमरजेंसी. ओके, कभी भी वो पानी मत पियो जिसके अंदर क्या केमिकल्स मिक्स हो या जो पानी प्रदूषित हो. डू नॉट टच वेट स्विच एंड फॉलन पावर लाइन्स. ओके, गीले स्विच को टच मत करो. डू नॉट गो आउटसाइड फॉर द सेक ऑफ फन. ओके, वैसे ही फन के लिए बाहर मत जाओ. डू नॉट प्रेशराइज फॉर द रेस्क्यू फोर्स बाय मेकिंग अनड्यू डिमांड्स. ओके, प्रेशराइज मत करो रेस्क्यू फोर्स को अनड्यू डिमांड के लिए. ऐसे बिना फालतू डिमांड्स मत करो रेस्क्यू सिस्टम को. कोऑपरेट एंड हेल्प योर नेबर्स फॉर एंड फ्रेंड्स. ओके, कोऑपरेट करो अपने नेबर्स और फ्रेंड्स के साथ. अगर उनको कोई ज़रूरत है तो आप उनकी ज़रूरत पूरी करो. Advanced technology has helped. These days we are better protected. In the early part of the last century, coast residents may have less than a day to prepare or evacuate their homes from the oncoming cyclone. और बोला आजकल हमारी साइंस ने इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी आ चुकी है, तरक्की कर ली है कि हमें कुछ दिन पहले ही पता चल जाता है कि यहाँ पे साइक्लोन आने वाला है, तो हम पहले ही उसके बचाव के लिए उपाय कर देते हैं.
The world today is very different thanks to satellite and the radars. A cyclone alert or cyclone watch is issued 48 hours in advance of any expected storms and cyclone warning is issued 24 hours in advance. Okay, उन्होंने बोला है आपको साइक्लोन वॉच साइक्लोन अलर्ट है वो 24 आवर्स पहले मिल जाता है और साइक्लोन वार्निंग जो है 24 आवर्स पहले एडवांस में दी जाती है क्योंकि हमारे देश के अंदर सैटेलाइट्स और रडार्स लगे हुए हैं. द मैसेज इज ब्रॉडकास्ट एवरी आवर्स और हाफ आवर व्हेन ए साइक्लोन इज नियर द कोस्ट. ओके, और मैसेज को बार बार बोला जाता है वार्निंग को जब साइक्लोन के आने में कुछ घंटे रह जाते हैं, जब घंटे बाद आपको साइक्लोन की वार्निंग दी जाती है. सेवरल नेशनल एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कोऑपरेट टू मॉनिटर द साइक्लोन रिलेटेड डिजास्टर. ओके, तो नेशनल और इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन है वो भी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं साइक्लोन से बचने के लिए. ओके, तो आज हम क्या करेंगे, इतना ही डिस्कशन करेंगे. कल हमने क्या करना है, एक तो ये कीवर्ड डिस्कशन करेंगे. आपने क्या करना है, आज हमारे जितना भी पढ़ाया है आपने उसके क्वेश्चन आंसर, उसके अंदर से सीधे पॉइंट्स वाले क्वेश्चन आंसर्स बन रहे हैं. और ये एनेमोमीटर किसे कहते हैं, तो ये क्वेश्चन आपने क्या करना है अपनी नोटबुक के अंदर लिखने हैं. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट. आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा. ओके, तो आपने क्या करना है, ये नोटबुक जो पीछे जितने भी आपने चैप्टर करवाए उनकी नोटबुक आपने स्कूल आके जरूर चेक करवा लेनी है स्कूल लगने से पहले. ओके, तो एक बार नोटबुक जरूर चेक करवाएं क्योंकि स्कूल लगने के बाद आपकी नेक्स्ट आगे ही रेगुलर स्टडी करवाई जाएगी, तो तब आपकी नोटबुक चेक होने के शायद ना टाइम मिले. तो आप क्या करो, डेली या आप वीकली क्या नोटबुक चेक करवाने स्कूल जरूर आओ. ओके, आई होप यू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट. ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आगे होंगे. चलो, टेक केयर, स्टे होम, स्टे सेफ, बाय.